Greetings of the day, everyone. I'm privileged to welcome you all in the third edition of Oren City Literature Festival, organized by SGRKF in association with J.H. Raisoni University, powered by Raisoni Group of Institutions, a platform that celebrates wisdom, experiences, narratives, and notions from all walks of life. Having said that, it's thrilling to be here with you all today. I am Priyanka, and I'm delighted to be your anchor for today's session, 2019, How Modi Won India, by Mr. Rajdeep Sardesai Sir in conversation with Ms. Radhika Dhawan. Mr. Rajdeep Sardesai Sir is a senior journalist and author of best-selling book 2014, The Election That Changed India. If the 2014 elections changed India, 2019 may well have defined what new India is likely to be all about. In his new book, 2019, How Modi Won India, he takes a look at that fascinating story. With 26 years of journalistic experience in print and TV, Sardesai Sir was managing editor of the NDTV network before he set up the IBN 18 network with channels like CNN and IBN as founder editor. He began his career with the Times of India and was the city editor of its Mumbai edition at the age of 26. He is presently a consulting editor with India Today Group and anchors a primetime show on India Today. Specializing in national politics, Mr. Rajdeep Sir has won numerous awards for journalistic excellence, including the prestigious Padma Shri for Journalism in 2008, the International Broadcasters Award for coverage of the 2002 Gujarat riots, and the Ramnath Goenka Excellence in Journalism for 2007. He has also won the Asian Television Award 2014 for Best News Presenter in Asia for the coverage of 2014 general elections. He has been news anchor for the year at the Indian Television Academy for 8 of the last 10 years, and his program Big Fight won the Asian TV Award for Best Talk Show twice in a row. He has been the president of the Editors Guild of India and also was chosen as the global leader for tomorrow by the World Economic Forum in 2000. Sardesai Sir writes a fortnightly column across several newspapers, including the Hindustan Times. An Oxford Blue at cricket, he completed his master's in LLB from Oxford University after graduating in economics from St. Xavier College in Mumbai. It's an honor to have you with us, Mr. Rajdeep Sardesai Sir, and this gets even more delightful as we have someone of equal understanding of the work, Ms. Radhika Dhawan, who will be in conversation with him as the moderator. Ms. Radhika Dhawan, an MBA from Pune University, is a senior journalist who has been covering politics of Maharashtra and India at large for more than 7 years now. Ms. Radhika, who is associated with Nation Next, a news hub for New India, as its deputy editor, has been deconstructing Indian polity for the nation's young audience through her indulgent political reportage and interactive sessions with senior politicians across the country. She's interviewed eminent personalities like Sharad Pawar, P. Chidambaram, Salman Khurshid, Anil Ambani, Devendra Fadnavis, Hema Malini, Shatrughan Sinha, Urmila Matondkar, Kartik Aaryan, Abhishek Bachchan, just to name a few. I once again welcome you, Rajdeep Sardesai Sir, and I welcome you, Ms. Radhika. We are glad to be having you here. Now, my dear audience, you're about to experience a conversation between two extremely dynamic individuals. So without skipping a moment, I humbly invite Ms. Radhika Dhawan to lead us ahead. Sir, 2024 mein aisa hota hai ki Modi ji jeet kar aate hai aur Adani ki private jet se land karte hai. That itself is a statement ki jo bhi hota hai, मैं ओपनली करता हूँ, जो भी है मेरे कोई दोस्त है या जिनसे मेरा कोई कनेक्शन है, इट इज ऑल आउट इन द ओपन. वो लैंड करते हैं एंड वो कुछ लोगों से मिलते हैं. कुड यू टेल अस व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड कि लाइक द मोमेंट ही लैंड्स वो काम पे लग जाते हैं. देखिए, ऐसा है कि मेरी पहली किताब जो थी 2014 के चुनाव पर, ये 2019 की जो किताब है उसका सीक्वल एक तरह से आप कह सकते हैं, क्योंकि 2014 में जब मोदी जी पहली बार जीतते हैं तो वो आउटसाइडर की तरह आप उन्हें देखते हैं. वो कोई दिल्ली की राजनीति से जुड़े हुए नहीं थे, वो एक मुख्यमंत्री थे, वो कोई राष्ट्रीय नेता उस समय माने नहीं जाते थे, या बहुत कम लोग उन्हें राष्ट्रीय नेता के स्तर में देखते थे. एक बार वो 2014 का चुनाव जीत जाते हैं तो उनको वो एक सफर और एक सफर करना है गुजरात से दिल्ली. अब जैसे आपने कहा, वो सफर जो वो पहली बार करते हैं, दिल्ली आते हैं, वो अडानी के प्लेन में आते हैं. अब एक ऐसे समय आते हैं जबकि चुनाव के कैंपेन में राहुल गांधी ने उन पर आक्षेप लगाया था कि वो ये अडानी अंबानी के सरकार है होगी या अडानी अंबानी सर अडानी अंबानी सरकार चलाएंगे. अब ऐसे वातावरण में मोदी जी खुद अडानी जी के प्लेन में दिल्ली पहुंचते हैं और वहां एक के बाद एक ब्यूरोक्रेट वगैरह उनके लिए इंतजार कर रहे हैं. कोई ज्यादा भी जानता नहीं कि नरेंद्र मोदी जी है कौन.
तो कुछ ब्यूरोक्रेट्स तो चाहते हैं कि उनको कोई अच्छी पोस्टिंग मिले, कुछ ना कुछ मिले, तो सब गुलदस्ते के साथ वहां एयरपोर्ट पर खड़े हुए हैं। तो मोदी जी देखते हैं उनको और कहते हैं तुरंत देखिए यहाँ गुलदस्ते के लिए टाइम नहीं है, चलिए काम पर लगते हैं। तो उनको भी देखिए मोदी जी की खासियत क्या है कि वो अपने आप को दिखाना चाहते हैं कि वह कर्मयोगी हूँ, मैं उन नेताओं में नहीं हूँ जो आपने ट्रेडिशनल नेता देखे, मैं अलग तरीके का नेता हूँ। तो वहीं से देखिए अगर ट्रेडिशनल नेता होता तो क्या करता, शायद इंडियन एयरलाइंस की प्लेन में आ जाता, शायद वो अपने सब जितने भी उनके चमचे होते हैं उनके साथ जुड़कर वो लोग सब आते, उनका बड़ा स्वागत होता। मोदी जी एक बार चुनाव जीत गए, उनको लगा अब मैं दिखाना चाहता हूँ कि मैं एक नए तरीके का लीडर हूँ। हालांकि मोदी जी को फोटो ऑप बड़ा अच्छा लगता है, वो फोटो ऑप जानते हैं, इवेंट मैनेजमेंट जानते हैं, लेकिन उस समय उन्होंने एक स्टेटमेंट की अडानी के प्लेन में आकर कि देखिए आप जितने आरोप मुझ पर लगाए मुझे मुझ पर कोई असर नहीं होने वाला, मैं अपने काम पर लगूंगा, मैं अलग तरीके का नेता हूं। तो जिस तरह से जब वो पहुंचे, जो उन्होंने एक तरह से अपने अलग अलग जो ब्यूरोक्रेट्स है जिससे बात की, वो पहली बार लगा कि मोदी जी अपनी पहचान एक लगाना चाहते। इसके साथ साथ आप जानेंगे जब ये निर्णय हुआ कि मोदी जी के स्वेरिंग इन सेरेमनी में नेता अलग अलग राज्यों से अलग अलग देशों से आएंगे, नवाज शरीफ को न्योता दिया गया था और नवाज शरीफ वहां पहुंचे। अब ये भी पहली बार हो रहा था कि भारत के प्रधानमंत्री के स्वेरिंग इन पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पहुंच जाते हैं। तो अपना अलग पहचान बनाने की लगातार मोदी जी की कोशिश रही है डे वन से, तो ये उनकी मुझे लगता है खासियत है। तुरंत कॉन्टैक्ट नंबर्स उन्होंने शेयर कर दिए थे, ईमेल आईडी शेयर कर दी थी जब वो लैंड हुए थे, समथिंग जिसके बारे में काफी चर्चा हुई थी, क्योंकि राहुल गांधी इनके बारे में कहा जाता है कि कुछ पुराने भी पार्टी सीनियर लीडर्स हैं वो लोग मिलने की कोशिश करते हैं या नंबर्स एक्सचेंज करने की कोशिश करते हैं, कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं, तो राहुल गांधी के लिए कहा जाता है कि वो इतने ज्यादा कीन नहीं होते हैं। बट यहाँ पे नरेंद्र मोदी जीत कर आते और तुरंत बोलते कि आप मंत्री से बात मत करिए, डायरेक्टली मुझसे कम्युनिकेट करिए, मुझसे कांटेक्ट में रहिए। देखिए ये 2014 की बात है, अगर यही प्रश्न आप 2021 में पूछेंगे तो कई लोग कहेंगे अभी भी अब मुश्किल हो गया है मोदी जी से संपर्क करना। देखिए एक बार नेता इतना बड़ा बन जाता है तो उनके इर्द गिर्द तो लोग आ जाते हैं, लेकिन उस समय जब वो शुरुआत में आ जाते हैं प्रधानमंत्री बनकर तो जरूर उनकी एक खासियत है कम्युनिकेशन, संपर्क डायरेक्ट। वो देखिए मोदी जी की खासियत क्या है कि वो पार्टी के जो प्रवक्ता है या मंत्री है उन पर इतना भरोसा नहीं करते जितना उनको लगता है खुद पर भरोसा है कि मैं जनता से डायरेक्ट संपर्क करूंगा या किसी अफसर से डायरेक्ट संपर्क करूंगा, ताकि वो जो सिस्टम जो बीच का सिस्टम है उसकी कोई जरूरत नहीं है। देखिए जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं पर्सनलाइजेशन ऑफ पावर, पावर व्यक्ति में आ जाता है। मोदी जी कहीं ना कहीं व्यक्ति उनके जो विरोधी है कहते हैं व्यक्ति पूजा, वो कहेंगे मुझे अपने आप में इतनी मैं अपने आप में इतनी भरोसा लगता हूं कि मैं खुद जनता से बात कर सकता हूं, तो इसलिए अगर कोई काम है तो मुझसे खुद बात करिए, डायरेक्ट बात करिए। अब ये मन की बात जब उन्होंने शुरू किया कुछ महीनों बाद जब वो दिल्ली आए, उसका मैसेज क्या था कि देखिए आपके सवाल हैं आपके साथ मैं डायरेक्ट ऑल इंडिया रेडियो के जरिए संपर्क करूंगा, मुझे कोई जरूरत नहीं है कि किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की, आप और जनता ये मीडिया की भी कोई जरूरत नहीं है। अब हम मीडिया वाले क्यों दुखी, मीडिया वाले कई दुखी हैं क्योंकि एक जमाने में मीडिया का डायरेक्ट संपर्क हुआ करता था, मोदी जी ने वो कट कर दिया है। जब वो फॉरेन में टूर में जाते हैं अकेले जाते हैं प्लेन में, जब मनमोहन सिंह जी वाजपेयी जी थे तो उनके साथ मीडिया जाती थी, कई लोग जाते थे, मोदी जी अपने कुछ गिने चुने अफसर के साथ डायरेक्टली जाते हैं। तो कम्युनिकेशन उनका जो है वो वन वे है, वो जनता के साथ डायरेक्ट है और वो नहीं चाहते कि बीच में कोई मीडिया उसमें मध्यस्थता करे। तो ये अपने देखिए हर नेता की अपनी एक खासियत होती है, एक पहचान होती है, और मोदी जी चाहते हैं कि दुनिया जाने कि देखिए ताकत जो है ना वो व्यक्ति में है, मुझ में है, आप ये सिस्टम पर भरोसा मत रखिए, मैं सिस्टम को ठीक करूंगा। तो बट ऐसा भी तो है ना कि ऐसा कहा जाता है कि एक वक्त तक तो डेफिनेटली हम ऐसा कह सकते थे कि मोदी हैज दैट आर्ट, यू नो, उनमें वो एक आई थिंक डिस्कनेक्ट हो गया। आई थिंक अब डिस्कनेक्ट,
सर, मोदी के बारे में ये भी कहा जाता है कि एक वक्त पे तो डेफिनेटली हम कह सकते थे कि यू नो ही हैड दैट आर्ट कि मीडिया को एक यूजफुल टूल के समान यूज करे, जबकि जी राहुल गांधी के लिए कहा जाता है कि यू नो ही इज नॉट, वो इतना यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं या वो कैपिटलाइज नहीं कर पा रहे हैं मीडिया को. यू नो ऑफकोर्स आई मीन मीडिया हैज रिटन क्वाइट मेनी थिंग्स अबाउट हिम, दैट इज ऑल्सो राइट ट्रू, बट देन हाउ डू यू सी दिस कि एक ने इसको कंप्लीटली एक पॉजिटिव अपने लिए 100% यूज करने की कोशिश की है और एक है जो उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है शायद फुल्ली तरीके से. देखिए राधिका, हम मल्टीमीडिया के जमाने में हैं। अगर आज की तारीख में आप मीडिया का पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आप बेवकूफ हैं। आज की तारीख में किसी के नेता के पास जिस जो मल्टीमीडिया टेक्नोलॉजी के हथियार हैं, जैसे आज हम बात कर रहे हैं डायरेक्टली केवल ये वेब चैट पर, तो अगर मैं दिल्ली में बैठकर पूरे देश से बात कर सकता हूँ। अगर ये मीडिया जो जो मैं 20 साल पहले नहीं कर सकता था, 20 साल पहले मुझे हर जगह जाकर रैली करनी पड़ती थी जनता से संपर्क करने, आज एक जगह बैठकर नमो ऐप पर आप हजारों लोगों से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। राहुल गांधी भी कर सकते हैं, कोई उन्होंने उन्होंने कोई उनको उनको किसी ने रोका नहीं था। बट ही इज नॉट ही वॉज एटलीस्ट पहले तो बिल्कुल नेचुरल कम्युनिकेटर नहीं थे, उनको कई साल लगे ट्विटर पर आने, फेसबुक पर आने, वो तो इन चीजों पर आना ही नहीं चाहते थे। मोदी जी 2009-10 में पहुंच गए ट्विटर फेसबुक पर, यानी जबकि हम भी नहीं पहुंचे थे तब मोदी जी वहां पहुंच गए थे। मोदी जी को जानकारी, वो मोदी जी टेक्नोलॉजी अच्छी तरह से उनकी पकड़ है, वो जानते हैं कि टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन खास करके आज की तारीख में किसी भी नेता के पास एक हथियार की तरह है, जिसका आप इस्तेमाल अच्छी तरह भी कर सकते हैं बुरी तरह से भी। आप फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा भी अपना फैला सकते हैं, लेकिन उसके साथ साथ अपनी बात भी जनता तक पहुंचा सकते हैं। मैंने अपने के मुझे लगता है 2014 और 19 दोनों किताब में लिखा है कि राहुल गांधी हैज नेवर मिस्ड एन अपॉर्चुनिटी टू मिस एन अपॉर्चुनिटी। उन्होंने कभी कभी मौका नहीं चूका है मौका चूकने के लिए। वहीं मोदी जी ने हर मौके का फायदा उठाकर एक तरह से, खास करके मीडिया को एक तरह से कुछ कहेंगे बिल्कुल अपने कब्जे में कर दिया है, बिल्कुल टेक्नोलॉजी के जरिए अपनी बात रखने की जो उनकी क्षमता है ये उनकी खूबी भी है। और कुछ लोग कहेंगे एक तरह से वो वन वे कम्युनिकेशन है, लेकिन देखिए हर नेता की पहचान होती है। अब मायावती जी को लीजिए, मायावती जी कोई टेक्नोलॉजी यूज नहीं करती, कोई व्हाट्सएप पर नहीं बैठती, फेसबुक पर नहीं बैठती, ट्विटर, लेकिन वो चुनाव तो जीती है पहले। देखिए ऐसा नहीं है कि केवल मीडिया के जरिए आप चुनाव जीतते हैं, मीडिया एक आपके पास हथियार है, आपके पास और भी चीजें होने की जरूरत है। कुछ नेताओं की करिश्मा जो होती है वो मीडिया के जरिए होती है, कुछ मीडिया के बाहर होती है। जयललिता वो कोई मीडिया से संपर्क नहीं करती थी, लेकिन वो बड़े सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर रही तमिलनाडु की। मोदी मॉडल में मीडिया की जरूरत है उनको, क्योंकि मोदी मॉडल सर, इन दिस केस द जी फॉर्मूला वॉज परफेक्ट. बिल्कुल नहीं, मैं हमेशा कहता हूँ यू आर राइट राधिका, कि मोदी जी वॉज देयर एट द राइट प्लेस एट द राइट टाइम। क्योंकि देखिए मोदी जी के पहले कौन था, मनमोहन सिंह जी। मनमोहन सिंह जी की बड़ी कमजोरी क्या थी कि वो मीडिया के साथ, वो एक ब्यूरोक्रेट आदमी थे, वो बड़े अच्छे सभ्य आदमी थे, बट ही वॉज नॉट अ वक्ता, वो स्पीकर नहीं थे, यानी वो अपनी बात वही वो अच्छा काम करते थे लेकिन वो उस बात को कैसे मार्केटिंग करना नहीं जानते थे, मोदी जी जानते थे। अब स्वच्छ भारत जो उनका कार्यक्रम था, इसके पहले कांग्रेस ने भी शुरू किया था निर्मल भारत, लेकिन उसकी मार्केटिंग नहीं हुई, मोदी जी ने उसको बहुत आगे ले गए, कहा कि ये मेरा पर्सनल प्रोग्राम होगा। गांधी जी के चश्मे भी लगा दिए उसके साथ, यानी एक गांधी जी से भी जोड़ दिया, जनता से आपने जोड़ दिया, जनता के सामने आपने पिक्चर दिखाए कि मैं की जो सफाई हो रही है किस तरह से, यानी एक इंस्पायरिंग लीडर की तरह अपने आप को प्रोजेक्ट करने की कोशिश की। तो उस समय भारत को ऐसे लीडर शायद जनता चाहती थी, कि बहुत हो चुका, कांग्रेस के जो 10 साल हुए उसमें कई करप्शन के आरोप लगे, अन्ना हजारे मूवमेंट हुआ, एक इकोनॉमी में गिरावट आ रही थी, इकोनॉमी स्लो हो रही थी, महंगाई बढ़ रही थी, तो जनता को लगा यार हमें एक कोई ऐसा व्यक्ति चाहिए जो एक सफेद घोड़े पर आकर इस देश को तुरंत बदल दे। अब मोदी जी घोड़े पर आए कि नहीं मैं नहीं जानता, लेकिन आए तो जरूर उस समय। उस समय देखिए हर चीज का एक समय होता है, उस समय 2014 के समय देश में एक निराशा का माहौल था, उस निराशा के माहौल में मोदी जी आते और कहते मैं आपको अच्छे दिन दिलवाऊंगा। और यही वजह है कि 2014 के बाद
मोदी 2014 में मोदी जी को इतना यश मिला। 2019 जो मेरा मेरी किताब में मैंने लिखा है वो और मुश्किल था, क्योंकि अब आपको अपने 5 साल के ट्रैक रिकॉर्ड पर लोग देख रहे थे। 2014 में हम नहीं जानते थे कि मोदी जी है क्या, क्या कर पाएंगे। 2019 तक अब लोग उनके ट्रैक रिकॉर्ड पर देख रहे थे, और इसी वजह से वो एक अलग, ये अलग चुनाव बन गया। और ये एक चुनाव 2014 में आशा का चुनाव था, 2019 का चुनाव मैं कहूंगा एक तरह से लोगों ने कह दिया चलिए हमने कम से कम मोदी को 5 साल परखा है, चलिए और 5 साल देने की संधि हम उन्हें दे देते हैं। सर मार्केट सर आप थोड़ा पीछे हो सकते हैं, आई थिंक योर फ्रेम यू जस्ट कट। सर आपने जो, हमने जो मीडिया के बारे में बात की, मनमोहन सिंह ने भी जब ये, आपने बालाकोट एयर स्ट्राइक के बारे में भी लिखा है, तो उसमें मनमोहन सिंह ने कहा था कि ये तो हमने भी किया था, इट्स जस्ट दैट कि हमने उसकी पब्लिसिटी नहीं की थी, बट मोदी डिड दैट वेरी वेल, उन्होंने किया और उन्होंने ही एंश्योर्ड कि लोगों तक वो पता चले। देखिए ये यही तो है ना, आज के जमाने में आपको, आप अगर ये लिटरेचर फेस्टिवल भी कर रहे हैं तो आपको उसकी मार्केटिंग तो करनी पड़ती है। अब मनमोहन सिंह के टाइम में मनमोहन सिंह डायरेक्टली अपने प्लेन्स पाकिस्तान में नहीं ले गए जिस तरह से बालाकोट में हुआ। देखिए बालाकोट एक ऐसे समय होता है जब चुनाव आते आते ही बालाकोट हो जाता है, मार्च के महीने में होता है चुनाव, अप्रैल के महीने में हो जाते हैं, तो एक माहौल बन जाता है। और चुनाव आजकल माहौल बनाना बहुत जरूरी होता है, जिसमें मोदी जी की जो एक इमेज बन जाती है कि देखिए मैंने पाकिस्तान में जाकर पाकिस्तान को एक तरह से टक्कर दी है, वो एक भाषण में कहते हैं अहमदाबाद में घर में घुसकर मार दिया जी। तो ये अपने आप के एक मस्कुलर इमेज, एक शक्तिशाली नेता की जो इमेज है उस पर वो जोर दे देते हैं। हाँ, और उसे कॉन्ट्रास्ट करते हैं 2008 में 26/11 कल का दिन जो था, मुंबई के हमले हुए थे 2008 में, तब कांग्रेस की सरकार, मनमोहन सिंह ने कई लोग कहते हैं बड़े सूझबूझ से ये कहा कि हम पाकिस्तान में जाकर लड़ाई नहीं करना चाहते, हम कुछ अलग तरीके से उनको डिप्लोमेसी के जरिए उनको एक तरह से उनको घेरने की कोशिश करेंगे। अब डिप्लोमेसी में आपको वोट ज्यादा नहीं मिलते, लेकिन जब आप किसी देश में अंदर जाके अपने प्लेन दिखाकर अपना एक पावर दिखाते हैं तो कई लोग कहते थे अरे वाह ये तो बड़ा स्ट्रांगमैन लीडर निकल। तो उसका बालाकोट का फायदा ये हुआ मोदी जी को कि उन्होंने एक तरह से अपनी जो मस्कुलर नेता की जो छवि है, 56 की छाती जो वो कह, उनके जो समर्थक कहते हैं, तो उस इमेज को वो जनता तक पहुंचाने में सफल रहे। सर आरएसएस का एक आइडियोलॉजी है कि दे बिलीव इन टीम वर्क, मोदी के बारे में कहा जाता है कि इट्स मोर ऑफ इंडिविजुअल एक तरीका है काम करने का। तो जब हम देखते हैं कि गुजरात के जो सीएम है विजय रूपानी, फॉर्मर सीएम, उन्होंने ही स्टेप डाउन, पंजाब के सीएम अमरिंदर सिंह स्टेप्स डाउन, आप देखते हैं वो तरीका कितना अलग है, द इवेंट्स दैट अनफोल्ड, मतलब इट स्पीक्स अ लॉट अबाउट द अपब्रिंगिंग इन द पार्टी, विद इन द पार्टी। देखिए ये बहुत है बट वो बहुत सारे दिखाई नहीं देते हैं, लाइक लोग कहते हैं कि गडकरी को कितनी भी प्रॉब्लम हो मोदी से बट ही इज नेवर गोइंग टू क्विट द पार्टी, दिस इज समथिंग व्हिच द कांग्रेस लैक्स, आपको लगता है ऐसा? तो ये आपने एक बड़ा अच्छा सवाल पूछा खास करके शुरुआत में कि देखिए हर व्यक्ति की एक स्टाइल होती है, मोदी जी की स्टाइल बड़ी इंडिविजुअलिस्टिक है। आप लोग नागपुर में हैं, नागपुर में जहां संघ का हेडक्वार्टर है, संघ की स्टाइल हमेशा कोलिजियल रही है, सबको साथ लेकर काम करना है, व्यक्ति पूजा नहीं करनी है, व्यक्ति की सरसंचालक भी हो वो प्रचारक भी है, प्रचारक हो या सरसंचालक सब साथ लेकर आगे बढ़ेंगे। मोदी जी की स्टाइल है प्रचारक है, लेकिन अब एक बार प्रधानमंत्री बन गए वो अपने आप को एक तरह से नंबर वन समझते हैं, एक तरह से सबकी नजरें उन पर होनी चाहिए और उनकी जो ताकत है उनके जरिए पार्टी आगे बढ़ेगी। तो आपने गुजरात का उदाहरण दिया, एक दिन में ना मुख्य केवल मुख्यमंत्री नहीं पूरे कैबिनेट को बदल दिया जी। और कोई कुछ कह नहीं पाया क्योंकि मोदी जी का है कि आप जो मुख्यमंत्री है या मंत्री है वो मेरे, मैंने डिसाइड किया है कब आप कब तक रहेंगे, तो एक अथॉरिटेरियन कल्चर है उनमें, आप इससे हट नहीं सकते, एक ऑटोक्रेट की इमेज है उनमें। अब दूसरी तरफ आप कांग्रेस को लीजिए, अब आज की तारीख में उन्होंने अमरिंदर सिंह जी को हटाया, वो भी लास्ट मिनट बहुत मुश्किल के बाद चन्नी जी को बनाया, और अब भी आप देख रहे हैं सिद्धू जी और चन्नी जी में रोज कुछ ना कुछ तकरार होता है और कांग्रेस हाई आलाकमान इस पर कुछ नहीं कर पाती है क्योंकि उनमें वो ताकत वो क्षमता नहीं है। एक जमाने में जब इंदिरा गांधी थी, और इसीलिए मैं कहता हूं इंदिरा गांधी के पॉलिटिकल प्लेबुक और नरेंद्र मोदी के प्लेबुक में ज्यादा फर्क नहीं है,
इंदिरा गांधी भी इसी तरह से कहती थी, चलिए सुबह इस मुख्यमंत्री को हटाना है, मोदी जी भी वही करते हैं एक तरह से। तो उससे मुझे लगता है कहीं ना कहीं संगठन कमजोर हो जाएगा, आज नहीं तो कल संगठन पर इसका असर पड़ता है, क्योंकि जब व्यक्ति पर इतना आप पूरी तरह से व्यक्ति पर निर्भर रहते हैं, तो कल अगर वो व्यक्ति ना रहे, और यही तो कांग्रेस की दुर्दशा हुई, एक बार इंदिरा गांधी नहीं रही तो वो संगठन तब तक कमजोर हो चुका था और मुख्यमंत्री भी कमजोर हो चुके थे। आज मुझे बताइए कौन, आप कह सकते एक योगी आदित्यनाथ को छोड़कर कौन मुख्यमंत्री आज आप कह सकते हैं बीजेपी का जो आप कह सकते हैं पूरी तरह से ताकतवर है? एक ही वो एक येडियुरप्पा थे कर्नाटका में कुछ हद तक, उनको भी निकाला गया। तो आज योगी आदित्यनाथ को छोड़कर कुछ हद तक आप कह सकते हैं शिवराज सिंह चौहान, पर इनके अलावा कोई ऐसा ताकतवर मुख्यमंत्री नहीं रहा, क्योंकि सबका सबकी नजरें एक व्यक्ति पर है। सब चुनाव के टाइम पर मोदी जी के नाम पर वोट भी मांगते हैं, तो जब वोट मांगते हैं तो फिर मोदी जी कहते हैं चलो मैं डिसाइड करूंगा कौन बनेगा मुख्यमंत्री। तब ने वो जरूर बताना चाहिए कि योगी आदित्यनाथ अमित शाह के गुड बुक्स में कैसे आए थे, है ना? उनके ये जो सीएम का सफर शुरू हुआ वो एक पर्टिकुलर इंसिडेंट के बारे में जरूर बताइए। देखिए एक इंसिडेंट था जबकि अमित शाह को एक तरह से वहां वो एक रैली में गए थे और वहां बीजेपी के कई कार्यकर्ताओं के बीच में एक आपस में भिड़ंत हो रही थी और कई लोग वहां जाकर हिंसा की उनको लगा कि वहां हिंसा भी हो सकती है। उस पूरे वातावरण में योगी जी और उनके लोग वहां जाकर अमित शाह जी को वहां से निकाल लेते हैं, पूरे सिचुएशन को संभाल लेते हैं। तो एक तरह से उस दिन मुझे लगता है अमित शाह को पता चला कि योगी जी जो है वो एक ऐसे व्यक्ति हैं जो क्राइसिस मैनेजमेंट कर सकते हैं, क्योंकि तब तक योगी जी की एक ऐसी छवि बनी थी कि योगी जी जो है वो बड़े अकेले हैं, उनकी कोई सेना नहीं है। पर तब उनको पता चला ये हिंदू सेना जो योगी जी ने बनाई थी, सेना की काफी ताकत है और अपने एरिया में योगी जी बड़े आपको मानना पड़ेगा कुशल नेता है। तो तब अमित शाह ने कहा हाँ योगी जी में है कोई बात। आई थिंक यू नॉट ऑडिबल, कैन यू हियर मी नाउ? या आई थिंक देयर इज सम टेक्निकल, या यू नो योगी जी वाज नॉट No, sir, you're not audible even now. The first... Can you hear me now? Yeah, I think there's some Wi-Fi connectivity from your problem, your end, sir. No, sir, you're not audible. There's no Wi-Fi connectivity? No, because you seem to have, your screen has been freezed. So also there's some time lag also in whatever you are saying. Can you hear? So not really. Hear me now? I think it's just... Is it better? Yeah. Now it's better. Is it better now? Yes, sir. But sir, I think there's some Is same it better problem now? Even. There was a... Okay. Then I think you'll have to check because this is the only place that I have here. But because there's some issue from your end only, sir, because there's nothing, no issue over here. When you are not audible right now. Okay, not at all audible? No audio? So actually there's major time lag also. And you are getting mute in between your voice, your audio. No, sir, there's no, it's not happening.
सर कैन यू कनेक्ट, कैन यू यूज योर हॉटस्पॉट और योर फोन सेल्यूलर डेटा इफ देयर सम इश्यू विद द वाईफाई? Can you see now? So you're audible, but now you are visible and yeah. Audible. Yes, sir. Okay, so the capacity of Yogi Adityanath to manage conflict in a crisis situation where Mr. Amit Shah found himself surrounded by angry BJP workers, पहली बार उनको पता चला है ये योगी जी में कुछ है. यूपी में योग अगर कोई कुछ कर सकता है तो वो योगी है, योगी जी. हाँ, वो वैसे मुझे नहीं लगता उनके फर्स्ट चॉइस थे, लेकिन देखिए बीजेपी एक बार मेजॉरिटी लेकर आई 2017 के यूपी चुनाव में, तो हिंदुत्व की जो लहर थी उसको और एक तरह से एक बढ़ावा मिल गया उस समय. सब्सटेंशियल सर, दो स्टेटमेंट्स मोदी इन्होंने किए थे कैबिनेट मीटिंग में. पहला तो ये था कि दिन में सोना अच्छी आदत नहीं है, और दूसरा था कि सुना है एक बहुत बड़ी आलिशान शादी प्लान हो रही है, लगता है लोगों के पास खर्चने के लिए बहुत पैसा है. इसके बारे में प्लीज जरूर बताइए, और हो सके तो नाम भी बता दीजिए सर. सर मैं नाम मैम मैं नारिका जी मैं नाम नहीं बताऊंगा कि किस कैबिनेट मंत्री के बड़े शादी को एक तरह से कहा गया कि ये बड़ी शादी नहीं चलेगी. ये उनका नाम बताना गलत होगा मुझे लगता है, लेकिन इतना मैं कह सकता हूं कि मोदी जी चाहते थे कि एक मैसेज चला जाए कि देखिए ये बड़ी बड़ी शादियां जो हैं, वीवीआईपी स्टाइल शादियां जो हैं, उसको अगर आप कम दिखावे के साथ करें तो जनता को अच्छा मैसेज जाएगा. देखिए मोदी जी क्या करना चाहते थे, मोदी जी दिखाना चाहते थे कि कांग्रेस में ये सब हुआ करता था, हमारे जमाने में ये नहीं होगा. और एक बिग बॉस की तरह, मैंने उस चैप्टर का नाम भी बिग बॉस रखा है, बिग बॉस में ये होता है ना, बिग बॉस कहते हैं ये करिए वो करिए वो नहीं करिए, तो मोदी जी ने इसी तरह से उस मंत्री जी को कहा, क्योंकि मंत्री जी चाहते थे बेटे की शादी है अच्छी तरह से हो, धूमधाम से हो, और मोदी जी चाहते थे कि ज्यादा शूशा ना हो. अब एक मंत्री ने कहा कि सर मैं प्राइवेटली करूंगा, तो उन्होंने कहा जो प्राइवेट हो या पब्लिक, ज्यादा पैसे की खर्च करने की कोई. तो अब देखिए यही तो है, जब आप बिग बॉस बन जाते हैं आप केवल नेता नहीं रहते. मंत्री ने कहा था कि जब मोदी जी के कैबिनेट में एंटर करते हैं तो ऐसा लगता है कि बिग बॉस के घर में एंटर कर रहे हैं, हर जगह कैमरास है. बिल्कुल, अभी भी कुछ दिनों पहले एक मंत्री ने मुझे कहा कि वो बीजेपी के कार्यकाली में गए थे, नेशनल एग्जीक्यूटिव में, और वहां भी कैमरा लगे हुए थे और कुछ लोग देख रहे थे कि कौन कितनी तालियां बजा रहा है. जब मोदी जी का स्वागत किया गया तो उनका कहना है कि कुछ लोग किसी एक मंत्री एक एमपी के पास गए और कहा कि आपने तालियां ज्यादा क्यों नहीं बाजी, तो क्योंकि उन्होंने कैमरा में देख लिया था कि ये मंत्री जो थे ज्यादा तालियां नहीं बजा रहे थे. तो देखिए आज के जमाने में सीसीटीवी कैमरा हर जगह लगे हुए हैं, तो आप कह सकते हैं बिग बॉस तो हर जगह है आज. गुजरात स्कूल ऑफ मैनेजमेंट की बात करते हैं, आपने हमने मोदी शाह की जोड़ी के बारे में भी बात की है कि कैसे वो अनब्रेकेबल उनकी जोड़ी है, एंड नो मैटर व्हाट दे हैव स्टूड फॉर ईच अदर अगेंस्ट एवरी थिक एंड थिन. तो उसमें अमित शाह के पहले इलेक्शंस हुए थे, आई थिंक 1985 के दौरान, शायद वो पहले कॉलेज इलेक्शंस थे, और उस वक्त पे उन्होंने एक बहुत ही उन्हें जो चाणक्य कहा जाता है, उसका एक ग्लिम्स उधर ही मिल गया था. इफ यू कुड टेल अस कि वो किस्सा क्या था. दैट इज अ वंडरफुल स्टोरी कि पहली बार जब अमित शाह 85 में चुनाव लड़ते हैं तो स्टूडेंट इलेक्शन का चुनाव होता है, 84 या 85 में इस तरह से स्टूडेंट इलेक्शन का चुनाव होता है, तो उनके क्लास में लड़कियां ज्यादा थी और उनके खिलाफ एक एनएसयूआई ने लेडी कैंडिडेट रखी थी, तो उनको डर था कि ये देखिए लड़कियां तो सब एक तरफा वोट करेंगी, हम चुनाव हार भी सकते हैं. तो ये कहा जाता है, ये स्टोरी कितनी सही है कितनी गलत है, क्योंकि कई स्टोरीज इस तरह के गॉसिप और रूमर में भी चले जाते हैं, लेकिन अमित शाह और उनके लोगों ने
लड़कियों के पेरेंट्स को फोन किया, तब तो मोबाइल भी नहीं था, और कहिया कहा कल कल अपने लड़कियों को मत भेजिए कॉलेज, कॉलेज में तूफान हो सकता है। तूफान गुजराती में कहते हैं ये जो कुछ हलचल हो सकती है, आप मत भेजिए, चुनाव है। तो कई लड़कियां जो है वो कॉलेज नहीं आई और अमित शाह 5-10 वोट से जीत गए। तो तब से उनको वो था कि कैसे लास्ट मिनट तक क्या कहा जाए, जो साम दाम दंड भेद की राजनीति के बारे में कहा जाता है कि उस 83-84 में भी जब वो यंग थे, चुनाव जीतना किस तरह से जीतना। और मैंने उदाहरण दिया कि मोदी जी और अमित शाह, आप जानिए आज हम उन्हें बड़े नेता की तरह देखते हैं, लेकिन वो स्कूटर में जाकर अहमदाबाद की गलियों में म्युनिसिपल इलेक्शन में पोस्टर लगा रहे थे एक साथ। देखिए ये मानना पड़ेगा, जब हम मोदी जी को आज देखते हैं, लंबा सफर है जी। 10-15 साल या 20 साल तक प्रचारक, उसके बाद पार्टी के सेक्रेटरी 15 साल, उसके बाद मुख्यमंत्री 12 साल, उसके बाद प्रधानमंत्री बने। ये प्रधान हम कभी कभी ये भूल जाते हैं, और ये राहुल गांधी के जो समर्थक ये नहीं जान पाते हैं। जब वो राहुल गांधी की वकालत करते हैं कि राहुल गांधी के पास वो एक्सपीरियंस अनुभव कहाँ है, आप ना मंत्री बने हैं ना आपने पार्टी में जमीनी तरीके से सालों पे सालों काम किया है, केवल एक फैमिली सरनेम के नाम पर आप नहीं बन सकते। तो ये एक बड़ा फर्क है, और राहुल जी के समर्थक कभी कभी ये नहीं जानते कि मोदी जी का जो अनुभव है वो उनकी ताकत है, क्योंकि वो पॉलिटिक्स में इतने सालों तक रहे तो जानते हैं कि राजनीति में कब क्या करना है, क्या कहना है। एब्सोल्युटली, जैसे मोदी शाह की जोड़ी के बारे में भी बहुत कहा जाता है, तो इफ आई एम नॉट रॉन्ग ऐसा भी क्या हुआ था कि जब ये गुजरात राइट्स में अमित शाह को पुलिस ने पूछा था, उनसे उगलवाने की कोशिश की थी, ऐसा कहते हैं कि आप बताइए आपके साथ कौन और इन्वॉल्व था, हु वॉज विथ यू, तो उन्होंने कुछ भी हो जाए पर उन्होंने मोदी का नाम नहीं लिया था। इवन देन मतलब उनकी जो एक रैपो या वो ट्रस्ट या वो एक अलायंस उनका जो है वो इट हैज अ मतलब दे हैव कम अ लॉन्ग वे। बिल्कुल बिल्कुल राधिका, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा, जो मैंने किताब में भी लिखा है कि जब अमित शाह को जेल होती है और उन पर दबाव होता है कि आप बताइए कौन और लोगों को इस पूरे मामले की जानकारी थी, जो पुलिस एनकाउंटर, क्या मुख्यमंत्री को जानकारी थी, तो उन्होंने कभी मोदी जी का नाम नहीं लिया। और ये 40-50 साल लगभग हो गए ये संपर्क उनका, 83-84 में पहली बार मिलते हैं, यानी 40 साल का ये एक रिलेशनशिप है इनकी, ये कोई ओवरनाइट रिलेशनशिप नहीं बनी है, और ये केवल गुजराती होने की वजह से नहीं बनी है। लेकिन जब आप एक स्कूटर पर बैठकर, आप सोचिए ना, मैं कभी कभी वो दृश्य देखता हूँ, आप सोचिए आज की तारीख में अमित शाह स्कूटर चला रहे हैं, जय वीरू के समान इमेजिन कर। बिल्कुल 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 सही, जय वीरू की तरह स्कूटर में बैठकर, एक स्कूटर पर अमित शाह, उनके पीछे नरेंद्र मोदी, और अहमदाबाद की गलियों में जाकर पोस्टर लगा रहा हूँ। जब ये जमाना तब है राधिका, आज तो जमाना बदल गया, तब कांग्रेस का रुतबा था, तब केवल कांग्रेस ही चुनाव जीतती थी गुजरात में, तो ऐसा नहीं है कि वो पार्टी ऑफ यानी आप ऑपोजिशन में थे। एब्सोल्युटली, विपक्ष में होना और वहां लगातार सा काम करना, आपको मानना पड़ेगा कि ये बीजेपी की एक तरह से ताकत है। सर मोदी आज ऑफ कोर्स एक बहुत बड़े मास लीडर है, हम डीमोनेटाइजेशन की भी बात करते हैं, तो उन्होंने जिस तरीके से कहा कि मुझे चौराहे पे ले जाना है एंड एवरीथिंग, तो लोगों के एक दिमाग में एक एच हो गया कि इट वाज एच्ड कि ये इंसान गरीबों के लिए लड़ रहा है, तो वो आज उनके एक मास लीडर की इमेज है। बट एक वक्त ऐसा भी आया जब उन्होंने उनके जो 1.5 लाख के जो स्पेक्स थे उसकी चर्चा हुई, या 10 लाख का सूट था उसकी चर्चा हुई, एंड ऑफकोर्स वी हैड जयललिता, उनकी यू नो दोस शिफॉन साड़ीज एंड उनकी 10,000 के ऊपर साड़ियाँ उनका कलेक्शन था, या इंदिरा गांधी के हैंडलूम साड़ीज, नेहरू जैकेट, ये हमेशा मीडिया ने इसको कवर किया है, लोगों ने बहुत इंटरेस्ट भी लिया इन बातों में। पर वेन राहुल गांधी वेयर्स अ बर्बरी जैकेट, ही कैनॉट गेट अवे विद दैट। क्या आपको लगता है कि इसके पीछे, ऑफकोर्स मोदी वॉज ऑल्सो वेरी हैविली क्रिटिसाइज फॉर वॉट ही वोर, बट राहुल गांधी, व्हेन इट कम्स टू राहुल गांधी क्रिटिसाइज, एक बहुत अलग लेवल पे क्रिटिसाइज करना शुरू हो जाता है। क्या आपको लगता है कि इसके पीछे का रीजन ये है कि मोदी डज नॉट कम फ्रॉम अ डायनेस्टी, और मोदी डज नॉट कम फ्रॉम अ पर्टिकुलर लीनिएज, एंड एक एडवांटेज ये भी है कि कोई आगे पीछे नहीं है, तो यू नो ही इज नॉट गोइंग टू बी करप्ट एवर, एक लोगों के दिमाग में एक बात बैठ चुकी है। देखिए बिल्कुल सही आपने कहा, देखिए राधिका मोदी जी के
मोदी जी ने क्या किया जब वो पहली बार एक तरह से अपने आप को प्रधानमंत्री प्रोजेक्ट कर रहे थे, उन्होंने कहा कि देखिए मैं ये लड़ाई जनता की लड़ाई लड़ रहा हूँ, मैं जनता का नेता हूँ, मैं आप ही से आता हूँ, मैं तो एक छोटे घर से आता हूँ, मैं चाय वाले का बेटा हूँ, मैं उस छोटे एक मेहसाणा के एक छोटे जगह से आता हूँ, मैं कोई दिल्ली का बड़ा बादशाह नहीं हूँ। तो बार बार उन्होंने एक कहा कोशिश जाता है कि डीमोनेटाइजेशन के वक्त पे उनकी माँ भी लाइन में लग के वो भी थी, तो देखिए उनकी और कोई माँ वैसे लाइन में नहीं लगी थी, लेकिन उन्होंने एक इमेज प्रोजेक्ट की कि जब वो उनकी उन, उन, उनकी माँ का जन्मदिन होता है, मैं माँ को मिलने जाता हूँ, मेरी माँ उसी घर में रहती है जो पहले रहती थी, कोई बड़े आलीशान मकान में नहीं रहती, मेरे साथ भी नहीं रहती। तो उन्होंने अपने आप को एक तरह से गरीब जनता के साथ जोड़ने की कोशिश की है, और इसीलिए जब वो उन पर जब सूट बूट की सरकार का आरोप लगता है तो वो उतना उस पकड़ नहीं पाता है, क्योंकि लोग कहते हैं लेकिन वो तो छोटे घर से आते हैं, उन्होंने अपने मेहनत से वो आगे बढ़े हैं। हम राहुल में से गांधी की जो बर्बरी की बात की, लोग कहेंगे देखिए ये यही तो इनकी मुसीबत है, किया तो कुछ है नहीं, मेहनत तो नहीं किए, लेकिन बर्बरी जैकेट पहनते हैं क्योंकि वो बड़े परिवार से आते हैं। तो ये जो मोदी जी ने एक तरह से एक अपना ही हैज क्रिएटेड दिस इमेजिनरी कॉन्फ्लिक्ट, ऑलमोस्ट इमेजिनरी और रियल ये तो बात अलग है, गरीब वर्सेस अमीर, एंटाइटल्ड एलीट ऑफ द डिनेस्टी वर्सेस अ मेरिटोक्रेट, मैं अपने मेरिट पर आया हूं और ये लोग जो आए हैं केवल अपने फैमिली के सरनेम, यानी जो नामदार वर्सेस कामदार, मैं कामदार हूँ ये सब नामदार है। तो ये बड़े देखिए आज की जनता जो है वो चाहती है, ये मैं उसे क्रिकेट के जरिए आप देखिए, एम एस धोनी को लोग इतना पसंद क्यों करते हैं, क्योंकि लोग कहते हैं कि छोटे से शहर रांची से आकर इतने बड़े आसमान तक आदमी क्रिकेट में छू जाता है, ये हमारे जैसा है, ये जनता का एक तरह से फोक हीरो है। तो मोदी जी ने इसी तरह से अपने आप को फोक हीरो की तरह जनता के सामने पेश करने की कोशिश की। हम आप यूजुअली हम किसी को भी पूछते हैं कि भाई आपने किसको वोट किया, तो बोलते हैं ऑब्वियसली मोदी को, बाकी तो किसी को नहीं कर सकते हैं, और ऑप्शन क्या है। तो मुझे ये कहना है कि जब नेहरू इनकी डेथ हुई, इसके बाद भी यही बात थी कि ऑप्शन क्या है, बट इन वी गॉट इंदिरा गांधी। तो आपको क्या लगता है कि और कौन सा ऑप्शन हो सकता है, इफ नॉट मोदी देन हु? गुड क्वेश्चन। यू नो फॉर इयर्स दिस वाज जब नेहरू जी, आपने सही कहा, जब नेहरू जी प्रधानमंत्री थे ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता था, आफ्टर नेहरू यू हु, आज भी वो सवाल पूछ रहे हैं आफ्टर मोदी हु। देखिए ये देश बहुत बड़ा है, ये 140 करोड़ का देश है और स्थितियां बदलेगी, परिस्थितियां बदलेगी, कौन कहाँ से उभर कर आएगा। मैं अरविंद केजरीवाल को जानता था जब वो एक आरटीआई सामान्य एक्टिविस्ट थे, कौन जानता था कि आरटीआई एक्टिविस्ट दिल्ली का मुख्यमंत्री बनेगा, अब उनकी भी अंबिशन है कि मैं एक दिन प्रधानमंत्री बनूं। ममता बनर्जी, कौन जानती थी कि एक सामान्य औरत वैसे कालीघाट से अब ये उनके सपना है कि वो मुख्यमंत्री बने। तो देखिए इस देश में ना स्थिति बदलेगी, ये देश लोकतंत्र रहेगा, हम चीन नहीं है, क्योंकि हमारे देश में समय से समय में लोग बदलाव चाहेंगे। आज मोदी जी का इरा है, मोदी जी का युग है, कल कौन जाने किसका युग हो, समय बदलते समय से नए चेहरे आएंगे, नई परिस्थितियां आएंगी, नए मुझे लगता है समीकरण होंगे राजनीति में। बट मोदी के लिए कहा जाता है कि ही इज अ वन मैन शो, राहुल गांधी के लिए कि ही इज कंफर्टेबल इन हिज ओन कोजी क्लब, एक अपने शेल में वो एक कंफर्टेबल है, तो बिल्कुल वो सही, दैट यू नो दैट इज राइट। यू सी राहुल गांधी इज द परफेक्ट ओपोनेंट फॉर मोदी, मैं हमेशा कहता हूं अगर ये हम लोग क्रिकेट में कहना मैं इस बॉलर को मारना चाहता हूँ कि ये इस बॉलर के सामने मैं अच्छी बैटिंग कर सकता हूँ, तो मोदी जी के लिए राहुल गांधी परफेक्ट बॉलर है। जब राहुल गांधी बॉलिंग डालेंगे तो आप देखेंगे मोदी जी छक्के पे छक्के मारते हैं, और यही चुनाव में 2019 पे क्या हुआ, जहां बीजेपी और कांग्रेस के बीच में डायरेक्ट फाइट थी वहां बीजेपी ज्यादातर 90% से ज्यादा सीटें जीती, वो भी बड़े मार्जिन से। तो आज की बीजेपी के लिए कांग्रेस इज द परफेक्ट अपोनेंट, परफेक्ट एनिमी, दैट इज सही इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड।
बस लास्ट टू क्वेश्चंस है, मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगी. सर, अक्षय कुमार का ये जो एक इंटरव्यू था नरेंद्र मोदी के साथ, ऑफ कोर्स दैट वाज अ वेरी इनफॉर्मल इंटरव्यू, अक्षय कुमार भी एक बहुत कैजुअल बातें कर रहे हैं उसमें, ही इज वेयरिंग पिंक पैंट्स, इवन दैट वाज अ सिग्निफिकेंस. आपने भी जैसे कहा था कि कैमराज जिस तरीके से रोल हो रहे हैं, वो जैसे जिस तरीके से दिखा रहे, तो एक काफी एक इनफॉर्मल सा सेटअप था, और उसका दैट इज दैट वॉज अ वेरी वेल थॉट अपॉन एंड अ वेरी वेल प्लान्ड इंटरव्यू. तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि आई थिंक और भी लोग थे जिनका नाम सामने आया था कि वो इंटरव्यू कर सकते हैं, इफ यू देखिए कई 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 लोगों के नाम थे, क्या सचिन तेंदुलकर से करवाए भारत रत्न है, क्या शाहरुख या सलमान से करवाए हो तो बड़े स्टार हैं, लेकिन उस समय बालाकोट के बाद राष्ट्रभक्ति देशभक्ति की बहुत बात हो रही थी. अब अक्षय कुमार उसी तरह के पिक्चर भी करते हैं, तो अक्षय कुमार फिटेड द कैरेक्टर. देखिए इसी में तो कहते हैं इवेंट मैनेजमेंट, ये इवेंट बन गया ना, ये इंटरव्यू नहीं था, ये इवेंट थी. इतने कैमरा लगाए गए, पिंक पैंट्स आपने सही पकड़ा, गुलाबी पैंट्स, आम के बारे में बात करते हैं, पॉलिटिक्स के बारे में नहीं, यानी ह्यूमन डायमेंशन दिखाना चाहते हैं. मैं तो आम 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 खाने वाला आम आदमी हूं एक तरह से, वैसे आम आम तो खास आदमी खाते हैं, लेकिन एक इंप्रेशन जो देशभक्ति का एक मैसेज देना चाहते थे कि देखिए देशभक्त अक्षय कुमार देशभक्त नरेंद्र मोदी के साथ बैठा हुआ है अपने प्राइम मिनिस्टर के रेजिडेंस पर. तो उसी तरह से, और वो भी इंटरव्यू आप फ्राइडे को चलाते हैं, जैसे पिक्चर चलती है फ्राइडे, ताकि आपको बॉक्स ऑफिस वीकेंड मिल जाए, वीकेंड मिले, बिल्कुल बिल्कुल वीकेंड रन मिल जाए. सर मेरा आखिरी सवाल है, आपने कहा था कि यू रिग्रेट टेकिंग द पद्मश्री इन 2008, इसका मैं रीजन जानना चाहूंगी. देखिए मुझे लगता है कि कोई पत्रकार को बहुत सोचना चाहिए किसी सरकारी अवार्ड लेने के पहले. उस समय मुझे लगा कि देखिए किसी सरकार का कोई दबाव नहीं था, ना ले ले, और ना ही सरकार ने कहा कि अगर आप नहीं लेंगे तो हमें बुरा लगेगा, या अगर आप ले तो आप पर हम कहेंगे कि आपको ये करना है वो करना है. तो उस जमाने में मुझे लगा चलिए सरकार अवार्ड दे रहा है पत्रकारों को, एक तरह से मैं ये अवार्ड केवल मुझे नहीं, मेरे टीवी पत्रकार को पहली बार मिल रहा था, तो विनोद दुआ भी थे और बरखा दत्त, तो मैंने कहा चलिए अच्छा है टीवी पत्रकारों को एक रिकग्निशन मिल रही है, तो मैंने उस हिसाब से देखा. आज 12-13 सालों के बाद मैं कहता हूँ यार ये अवार्ड जब लेते हैं कोई ना कोई कहेगा यार आप सरकारी सरकार के नुमाइंदे बन गए या सरकार से जुड़ गए, जो मैं नहीं चाहता. मुझे ना किसी सरकार से कुछ लेना है ना मैंने कुछ सरकार को देना है. मैं बस पत्रकार जो है ना वो हर दिन नया दिन सोचकर अपनी जिंदगी बिताता है. मैं आखिरी बार आपसे कहूंगा कि मैं नरेंद्र मोदी जी को 90 के साल में पहली बार मिला रथ यात्रा के टाइम पे, तभी मैं रिपोर्टिंग कर रहा था. आज 2021-31 साल के बाद मैं रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, यूपी में चुनाव आएंगे. मोदी जी तब एक स्टेट सेक्रेटरी थे, आज वो प्रधानमंत्री बन गए, वो यहाँ से वहां आ गए हैं, मैं वहीं का वहीं रह गया हूँ. पत्रकार कॉकरोच ही रह जाता है, पॉलिटिशियन जो है वो कभी कभी बटरफ्लाई बन जाता है. नहीं बट सर मुझे आप एक बताइए कि आई थिंक जस्ट अ सेकंड, थिंक ऑफ समथिंग सर, बट आपको लगता है कि आपको जो आपने जो पद्मश्री लिया इसकी वजह से लोगों के नजरों में ये हो गया कि आप पे एक टैग लग गया है अब कि ओ इन्होंने राजदीप सिंह से लिबरल. नहीं वो तो टैग्स, देखिए टैग से कुछ नहीं होता, एंड अल्टीमेटली ये टैग तो लगते रहेंगे खास करके सोशल मीडिया के जमाने में, लेकिन आपको टैग से हटकर अपने काम के जरिए लोगों के सामने अपनी अपनी का, ये बड़ा आसान है बैठकर ट्विटर पर या ट्रोल करना. आपको वहां जब टीवी प्रोग्राम हर दिन सालों साल करना होता है तो वो आसान नहीं होता है. और मैंने हमेशा यही मेरा मकसद रहा है कि जनता के सामने जो खबरें हैं वो खबरें जनता को दिखाइए, जो खबरें जिससे जनता की जिंदगी में फर्क पड़े. थैंक यू सो मच सर, इट वॉज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू. Radhika, thank you so much. Nilesh, thank you so much. And thank you to the Orange City Literature Festival. I hope all of you will read the book. वो हिंदी में भी अब आ गई है, मराठी में भी है. तो आप दोनों भाषाओं में 2019 की किताब पढ़ सकते हैं. It's a must read. Thank you, sir. Yes. At the outset, I would like to thank Mr. Rajdeep Sargsai, sir, and Ms. Radhika Dhawar for joining us today. We wish we get to hear you both again and be equally enlightened as we all were. And for my dear massive audience, I'm sure that after witnessing this conversation, you all are taking home an enriched version of yourself and deeper insights of the kind of work these both do, just as I will. Thank you for joining us today. Until I see you again, this is Priyanka Sharma signing off from OCLF Edition 3.
Vision Beyond.